तो दोस्तों नमस्कार। ये देखो कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन। दोस्तों सबसे पहले टायर हब की बात कर लेते हैं। टायर हब दोस्तों आपको ब्रांड न्यू मिलेगा। देखो पूरा इंजन का फ्रेम है, नीचे की पूरी ये देखो चैसी हो गई, हांडी हो गई। ये देखो सरदार कंपनी का इंजन। तो जो जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन हम आपसे दिखा सकते हैं वीडियो में, वो सब की सब हम हाईलाइट कर रहे हैं। ये देखो दोस्तों, जैसी आप मशीन मांगोगे वैसी मशीन हम आपको ला के देंगे। ला के देने का मतलब कि डिलीवरी कराएंगे। मैन्युफैक्चरिंग तो हम करते ही हैं। तो दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग का हमारा काम है कंक्रीट मिक्सचर लिफ्ट मशीन। बस दिए गए नंबर पर कॉल करेंगे तो दोस्तों ये मशीन आप अपनी आसानी से बना सकते हैं। छत्तीसगढ़ बिलासपुर में हमारी फैक्ट्री है और गाजियाबाद में भी हमारी फैक्ट्री है दोस्तों। बहुत रीज़नेबल रेट के साथ दोस्तों ये मशीन हम आपको यहाँ पे बनाते हैं और पूरे भारत में डिलीवरी कराते हैं।